बटी साहब, जब हमारी मनपसंद का शख्स हमसे दूर होता है ना, तो हमारे दिमाग में एक सिग्नल पैदा होता है। तो इस सिग्नल को हम ये समझ के इग्नोर कर देते हैं कि रिश्तों में कुर्बानियाँ देनी ही पड़ती हैं। लेकिन वो रिश्तों में दी जाने वाली कुर्बानी में से सबसे बड़ी और पहली कुर्बानी अपने सुकून को तबाह करने की होती है।